स्वागत है आज एक नया ब्लॉग में। मैं अभी फ़िलहाल पारादीप रेलवे स्टेशन में हूँ। आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छा रेलवे स्टेशन है पारादीप। यहाँ पर काम भी हो रहा है, जैसे देख सकते हैं इधर भी काम हो रहा है। काफ़ी बहुत लंबा होने वाला है ये पारादीप रेलवे स्टेशन। आप देख पा रहे हैं अभी गाड़ी अभी छूट रहा है, अभी पारादीप पोर्ट के अंदर अभी जाएगा। वीडियो जो भी अच्छा लग रहा है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये आप देख पा रहे हैं झंडा लहरा है, बहुत प्राउड फील हो रहा है ये झंडे को देख के। यहाँ से पूरी जाता है डायरेक्ट गाड़ी और विशाखापट्टनम जाता है गाड़ी, कटक जाता है गाड़ी। ये आप देख पा रहे हैं टाइम टेबल।